कौन किसको दफना गया होगा वो तो मालूम ही नहीं है। तो और हम लोग का जो ट्राइबल हिसाब में ऐसा आवाज़ देना तो ये सबसे खतरनाक चीज़ है, खराब भी है। क्या रीजन हो सकता है इसका आवाज का? आपने देखा होगा एक सोशल मीडिया में बहुत ही चीज़ एक वायरल हो रहा है। यहाँ पे जो ग्रेवयार्ड होते हैं उनसे यहाँ पे एक गड्ढा है, ग्रेवयार्ड है, यहाँ से एक आवाज़ आ रहे हैं। तो हम जानेंगे कि ये आखिर किस कारण से हो रहे हैं। तो हमारे साथ यहाँ की गाँव बुरा है, उनसे बात करते हैं। सर आप बताइए कि ये जो आवाज़ है कब से आ रहे हैं? ये आवाज़ तो मेरा ख्याल से 13-14 तक भी सुनाई दिया था। 13-14 ये 2000 का 13-14 में ना। तो उसको हम बता दिया बस्ती लोग को, लेकिन उन लोग विश्वास ही नहीं हुआ था। अभी जस्ट काल से परसों से ये आवाज़ सुनाई तो सब विश्वास हो गया, उसका आवाज़ भी सब सुन लिया तो ना। और ये तो बोलने में ये तो ऐसा गड्ढा नहीं है यहाँ में दफना गया, ये तो बरियल होल है। और ये तो गड्ढा पहले चौथा था, अभी आप लोग खुद देख रहे हैं बड़ा हो गया तो ना। और यहाँ में तो पानी जमा होता नहीं है। और ये आवाज़ तो ऐसे कंटिन्यू नहीं होता है। काल भी 2 बजे आवाज़ आया तो फिर बंद हो गया, फिर सुबह निकला है। टाइम में उसका आवाज़ निकलता है, बाद में फिर कब ये आवाज़ नहीं होगा पता नहीं। आज तो आप लोग आ गया, लक्की हो गया, आवाज़ सुनाई दिया तो ना। सुनने को आया कि यहाँ पे पहले गांव भी था। कौन सी गांव था जहाँ? और ये में बोलने में ये कालम एरिया है ना। कालम जो एक तो क्लान है और इसमें एक तो सोसाइटी भी है। यहाँ में बहुत बस्ती था, बड़ा बस्ती था, कम से कम 500-600 का बस्ती था तो ना। वो बस्ती सब अभी 9 तो बस्ती निकले गया, सब माइग्रेशन हो गया तो ना। और इसमें सिर्फ फिलहाल बचा है 10-11 हाउस सिर्फ बचा है, और सब माइग्रेशन होके सब अलग ही बस्ती हो गया। और इस समय में फोर फादर लोग कौन किसको दफना गया होगा वो तो मालूम ही नहीं है तो ना। अभी हिस्ट्री में बोलने से भी तो बुरा एक तो है, वो भी तो कन्फ्यूज ही हो रहा है तो ना। उसको पूछा है तो हम भी कन्फ्यूज हो गए, वही बोल रहे थे। ट्राइबल सोसाइटी में बहुत माना जाता है ऐसे कुछ बातें होते हैं जो मतलब कहीं अनसुनी होते, ऐसे कुछ रिलेटेड हो सकता है क्या? या में वो तो ये बात तो हम भी पहले बार है, क्योंकि हम लोग का यहाँ में बस्ती में हम लोग भी क्रिश्चियन फैमिली है तो ना। ऐसा कोई हम लोग का ट्राइबल का या जो रिलीजन है उसको भी तो हम लोग खास करके मालूम नहीं है। ये तो पहले बार है आवाज़ सुन के जो दफना जगह में आवाज़ निकला है। अभी एकदम ये तो पहले बार है तो ना, इसीलिए हम लोग कन्फ्यूज हो रहा है। तो ये बस्ती या जगह जगह में बहुत होल है ऐसा जो आदमी को जो दफना देता है, लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसा आवाज़ उन लोग निकलते नहीं है। और ऐसा गड्ढा दिखाई नहीं दे रहा है, वो सब बढ़ती हो गया पानी का, जो बारिश का पानी से ना। उसके बाद में आप लोग जो कंसर्न डिपार्टमेंट होते हैं या फिर यहाँ के जो EAC होते हैं, DC होते हैं, आप लोग ने इन्फॉर्म किया क्या उन लोगों का क्या कहना है? वही आज हम EAC साहब तिरविन का उसका ऑफिस में बुलाया गया है। वो बोला एक तो फॉर्मेलिटी में एक तो एप्लीकेशन दे दो, जो एक्सपर्ट टीम है और जियोलॉजी लोग माइनिंग लोग को हम DC हम दोनों मिला के उन लोग को बातचीत करेगा, एक तो रिटेन देगा बोला। तो वो भी बोले, खुद बोला हम चेक करके, बोला वो आके चेक करके भी गया। ये जगह ऐसे भी हो सकते हैं कि इससे मतलब ये कुछ स्पिरिचुअल जगह ऐसे कुछ हो सकते हैं कि, या फिर क्या रीजन हो सकता है इसका आवाज़ का? वही तो हम लोग भी सुना है, फोर फादर लोग का मर के उन लोग का आत्मा भी हो सकता है तो ना। यहाँ में पहले तो कम से कम युद्ध लड़ाई सब हुई, तीर का वजह से, दाव से, ये सब था। बोलने में ये जगह ठीक ही नहीं है। ऐसा कुछ घटना बहुत हुआ है, ये जो उन लोग दुश्मन से लड़ाई करके ना तीर सिर से मार के सब मुरा दी। उन लोग जो सेकता है वही जीतता था, और जो हारता है उसका सब छीन लेता था। गांव में एक अफवाह भी फैल रहा था, बोला यहाँ पे सामने में एक झील है जो लेक होते हैं, उसका कारण से भी हो सकते हैं कि आपका क्या कहना है इसके ऊपर?
हम लोग सीकर लेक बोल के इधर, वो तो पुराना लेक है, इसमें टूरिस्ट का भी तो घर बनाया था, लेकिन वो अभी तक मेंटेनेंस भी नहीं है। गवर्नमेंट ऐसे छोड़ के भी रख दिया। वो झील को भी पानी ज़्यादा से तो बहता नहीं है, एज ही इसमें ही रहता है। फिर बाद में हम लोग का डाउट है उधर से कुछ गैस पास कर यहाँ से निकल रहा है क्या, वही हम लोग का डाउट है। और हम लोग का जो ट्राइबल हिसाब में ऐसा आवाज़ देना तो ये सबसे खतरनाक चीज़ है, खराब भी है। और ये ऐसा आवाज़ देना तो ये पहले बार है तो ना, किसी का हिस्ट्री में तो है ही नहीं है। ऐसा गद्दा से जहाँ दफना गया उधर से आवाज़ निकला, वो तो कभी हिस्ट्री में तो है ही नहीं है हम लोग का ये में नियम में तो ना। आपने कल बोला कि कल यहाँ पे आवाज़ नहीं आ रहा था, तो आज आवाज़ दे रहा है, तो इसमें कल भी ये इसमें हम दिखाई दे रहा है कि इधर पानी है, अभी थोड़ा सा पानी है, कल था क्या? नहीं, सुबह में यहाँ का जो नाला है ना पानी का, और एक तो लड़का यहाँ में पानी पूरा घुसने दिए, लेकिन कल तो रोक दे रहा था तो ना, बहुत कम था, अभी थोड़ा है पानी। यहाँ सूखता भी वो थोड़ा मोड़ा अभी तक है, लेकिन अभी ज़्यादा है, कल तो पूरा कम था। और ये जो जितना मट्टी है वो तो यहाँ का गिर के बैठा हुआ है तो ना ये तो। और ये आपको अब तो दिख रहा है, ये मट्टी तो जहाँ से हम लोग कूद के निकले वही मट्टी है। ये जो होल है 2-3 मीटर हम लोग काट के अंदर से काट के, तो मट्टी तो आगे में रख के फिर आदमी को उधर घर देगा, उसका बाद मट्टी फेंक देता है तो ना, वही मट्टी आप लोग तो खुद ही देख रहे हैं। और बहुत अच्छा भी लगा है, आप लोग मीडिया लोग आके जितना भी है सब हम लोग को बताया भी है और दिखाया भी है। चाचमोस आप लोग तो आवाज़ तो सुनाई दे रही है। और हम लोग तो चाहता ये सब मीडिया लोग आने से जब आवाज़ नहीं देगा तो हम लोग को तो ऐसे कुछ तो डाउट होगा ही तो ना। अभी तो आप लोग खुद मालूम हो गया उधर से आवाज़ चाचमोस में आ रही है। और हम लोग का एक बसी लोग का प्रॉब्लम है, यहाँ से खेती आना जाना करते हैं, तो इसमें हम लोग को डर भी रहता है। इसीलिए गवर्नमेंट ये जो ऑफिशियल लोग और अरुणाचल ये लेपारादा DC और तिरबिन का जल्दी एक्शन कर देने से, कुछ काम कर देने से टीके हैं बस्ती के लिए ना, कुछ भी हो सकता है। और डिपार्टमेंट जो जियोलॉजी है और माइनिंग लोग को भी तो लिखे कुछ रिसर्च एक्सपर्ट लोग को देने से ठीक है तो।